स्वागत करना चाहूँगी। सभी सर का तालियों से स्वागत करेंगे। वेलकम। और कीर्ति मैडम से मैं आग्रह करती हूँ कि शपथ ग्रहण आज का अपने उसमें उनके पास हो, उनसे करवाएंगे। अपने स्थान पे खड़े हो जाइए और हाथ को आगे कीजिएगा। हाँ, सभी शांत रहेंगे। मैं पानी बचाने और उसके विवेकपूर्ण उपयोग की शपथ लेती हूँ। मैं यह भी शपथ लेती हूँ कि मैं जल का समुचित उपयोग करूँगी तथा पानी की हर एक बूंद का संचयन करूँगी और जल शक्ति अभियान कैच द रेन को बढ़ावा देने में पूरा सहयोग दूंगी। मैं पानी को एक अनमोल संपदा मानूंगी और ऐसा मानते हुए इसका उपयोग करूंगी। मैं शपथ लेती हूँ कि मैं अपने परिवारजनों मित्रों और पड़ोसियों को भी इसके विवेकपूर्ण उपयोग और इसे व्यर्थ नहीं करने के लिए प्रेरित करूंगी। यह आग्रह हमारा है और हम इसे बचा सकते हैं और अपना भविष्य सुरक्षित कर सकते हैं। हम सब मिलकर जन आंदोलन बनाएंगे। चाहती हूँ कि बच्चों को कैच द रेन प्रोग्राम के लिए 2 शब्द आशीर्वाद दें। आइए सर। हाँ, प्रतियोगिता में अपन ज़्यादा कंसंट्रेट कर पता है तो आपको पानी से ज़्यादा महत्वपूर्ण शायद ही कोई चीज़ दुनिया में है। और मैंने ये भी बताया था कि आने वाले समय में सबसे ज़्यादा युद्ध या सबसे ज़्यादा परेशानी या सबसे ज़्यादा महत्व पानी को ही लेकर के ये सब चीज़ें आगे संघर्ष होगा। अतः आप लोग पानी को विशेष महत्व दीजिए। पानी जहाँ भी है उसको अच्छे से संचय करिए, उसमें कम से कम पोल्यूटेंट्स जाने पाएँ, चाहे आपके गांव के तालाब हों, चाहे गांव की नदियां हों, चाहे गांव के कुएं हों, या आपके घर में जो पानी है नल से आता है, एक एक बूंद बहुत महत्वपूर्ण है। यदि नल ख़राब है तो उसके टेप नल के जो पार्ट्स आते हैं उसको आदमी को दुरुस्त करवा के रखना चाहिए। पानी को किसी भी हालत में अपने को दूषित भी नहीं करना है और उसका दुरुपयोग भी नहीं करना है, दोनों चीज़। इससे हमको हरदम इसको बचाना है। ये जो प्रतियोगिताएं होती हैं ये केवल इसका ये महत्व नहीं कि हम फ़ोटो लेंगे, क्विज़ करवाएंगे और उसके बाद भूल जाएंगे, आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। वास्तव में इसका सही उपयोग तभी होगा जबकि आप अपने यथार्थ जीवन में इसका उपयोग करें, इन सभी चीज़ों का, अपने घर में, अपने गांव में। और इस तरह से हम जब सभी नागरिक देश के इसका उपयोग सीख जाएंगे और सही ढंग से चीज़ों को समझेंगे और अपने जीवन में उतारेंगे, तभी हमारा देश आगे बढ़ सकेगा। आप लोगों ने ये कार्यक्रम आयोजित किया, इसके लिए आप लोग बधाई के पात्र हैं। अग्रिम बधाई मैं दे रहा हूँ। और ये जैसा कि क्विज़ अभी होगा, इसमें जो प्रतिभागी प्रथम, द्वितीय, तृतीय आएंगे, इनका नाम आप लोग सुरक्षित रखेंगे। इनके जो सर्टिफिकेट हैं वो एनुअल फंक्शन के समय सभी आपको दिए जाएंगे, क्योंकि उस समय अभी हम देंगे कोई सर्टिफिकेट तो वहाँ पर आपको केवल 10 मिनट कुछ हल्का फुल्का काम करते हुए फ़ोटो, एक्शन फ़ोटो हमको। पोस्टर प्रतियोगिता हुई थी और स्लोगन की। हाँ। तो उनमें जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड जो बच्चे आए थे उनका नाम है सर। कई बच्चों को काउंटिंग की हम लोग तो स्लोगन प्रतियोगिता और पोस्टर प्रतियोगिता में भाग लिए थे। अपने लेवल में उन लोग कैच द रेन को बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास किए थे। इसमें से जो प्रतिभागी हैं, जो विजेता हैं, उनका नाम मैं लेना चाहूँगा कि
थर्ड नंबर में दीपा कौशिक और स्वराज बीकॉम फर्स्ट ईयर। तालियों से स्वागत करेंगे अभी लोग। तीन बच्चे हैं जिनको थर्ड प्राइज मिला है, उन लोग थर्ड नंबर पे आए हैं। ज्योति सूर्यवंशी MSc फर्स्ट सेमेस्टर जूलॉजी और दीपेश राठौर BSc फर्स्ट ईयर, इन दोनों को सेकंड प्राइज मिला है। फर्स्ट प्राइज में आता है रीता कुमारी और रितिका साहू। रीता कुमारी BA फर्स्ट ईयर की है और रितिका साहू जूलॉजी MSc फर्स्ट सेमेस्टर के, ये दोनों प्रथम विजेता रहे। इसी तरह से अमीशा बीकॉम फर्स्ट ईयर, हिमांशु BSc फर्स्ट ईयर, इन दोनों को प्रथम प्राइज मिला है। हिमांशु आया है क्या? ये है। सब स्वागत करेंगे। वेरी गुड। बहुत बहुत बधाई बेटा। नेहा साहू BSc थर्ड ईयर, दीपिका कैवर MSc फर्स्ट सेमेस्टर, नहीं सॉरी, नेहा साहू BSc थर्ड ईयर को सेकंड प्राइज मिला है। और थर्ड प्राइज में दीपिका कैवर और श्रेया राठौर, ये दोनों को थर्ड प्राइज मिला है। परिवार इन सभी बच्चों के साथ है और इनको आगे बढ़ने के लिए इंटरनली एक्सटर्नली दोनों तरह से मोटिवेट किया जा रहा है। भविष्य में आप लोगों को जो भी आप कॉलेज से चाह रहे हैं आउटपुट प्राप्त करने के लिए, तो हम कटिबद्ध हैं आपको आगे बढ़ाने के लिए, आपकी जो रिक्वायरमेंट है उसको देने के लिए। साथ ही साथ स्पोर्ट्स के लिए मैं करीब 1 हफ्ता हो गया है और बच्चे लोग रजिस्टर्ड नहीं हुए, तो आप सर अब 2 शब्द कहेंगे और धन्यवाद ज्ञापित करेंगे। आइए सर। And on behalf of my colleague, I thanks you for your valuable suggestion and tips. The only message that I want to give this to entire team, that life is originated in water, as we all know. But if there is no life, there is no water. At the same time, if there is no water, there will be no blue, no green. So we have to save the each drop of water from today, and that is a return gift that we will give to our future, our generation, next generation. This is the only message that I want to give. So please save the water for our future and for our planet. That's all. Thank you very much, sir. के जो बच्चे हैं उन लोग अपने साथी से उसके एक्टिविटीज़ के बारे में कैसे उसको रन करना है, ये सब चूँकि मैडम बता ही चुकी हैं। गूगल फॉर्म को कैसे ओपन करना है, फिर नेक्स्ट कब आएगा, जब पूरे डिटेल्स आप भर लेंगे ऑटोमेटिक क्वेश्चन आती जाता है, उसको आपको देखना है। चूँकि 10 मिनट का टाइम बहुत ही कम होता है, 15 क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, तो इसलिए जितनी जल्दी हो सके क्वेश्चन को देखिए, देखने के बाद में तुरंत टिक करके फिर से आगे बढ़ जाइए। थैंक यू। सबका स्कैन हो गया, सब ग्रुप में जुड़ गए। अब आपको लिंक भेजा जाएगा, उसको क्लिक करेंगे। एक साथ सर भेजेंगे, सर उसको भेज दीजिएगा और सभी उसको क्लिक करेंगे, ओपन करेंगे और उसमें आपके सारे डिटेल पहले आप भरेंगे, नाम, कॉलेज का नाम, क्लास और नेक्स्ट का ऑप्शन दबाएंगे। फिर आपका सारे क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ जाएंगे। ठीक है, तो आप लोग सभी रेडी हो जाइए इस कंपटीशन के लिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर आशा आज़ाद। आज छात्र छात्राओं के बीच में नारी शक्ति से जल शक्ति अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें हम छात्र छात्राओं को नारी किस प्रकार जल को सुरक्षित कर सकती है और जल का उपयोग कर सकती है, उसके बारे में हम छात्र छात्राओं को एक क्विज कंपटीशन करवा रहे हैं, जिसमें छात्र छात्राओं के हित को देख करके सभी सामान्य ज्ञान के प्रश्न को हल कराया जा रहा है। यह उसके सामान्य ज्ञान को बढ़ावा भी देगा, प्लस जो जल बचाने की हमारा ध्येय और लक्ष्य है उसको पूरा करेंगे। तो यह कार्यक्रम हमारे छात्र छात्राओं के बीच में चल रहा है अभी। फोटो लूं? लो फोटो ले रहा हूँ, इधर देखो, इधर। ये अच्छा वाला प्लांट है ना, मेडिसिनल वाला, इसको नहीं उखाड़ना। ये वाला क्यों करना है? मेहनत कश मजदूर हैं, हर बात का हिस्सा मांगेंगे। एक बाग नहीं, एक खेत नहीं, हम सारी दुनिया मांगेंगे।